ठीक है। तो हमने माइक को रख दिया है दूर, माइक को पास रखा है, सॉरी, हमने रख दिया है पेन को दूर, ठीक है, और इस आवाज़ कर रहे हैं रिकॉर्ड। तो आवाज़ अच्छी आनी चाहिए। अब हमने लाया पेन को पास इस टैबलेट के। तो क्या इस समय आपको काई कुई कुई ची ची चूं चूं की आवाज़ सुनाई दे रही है? सुनाई दे रही है तो इस गधे की दिक्कत है, इस पेन की दिक्कत है, इस किसकी दिक्कत है समझ नहीं आ रहा है, या इस बनावट की दिक्कत है। मैं परेशान हो गया हूँ। चल दूसरा देखता हूँ मैं क्या, ये इस टाइप से होता है तभी होते हैं, या मैं कंटिन्यूअस ऐसा अगर जो लिख रहा हूँ, ठीक है, पेन को उठा नहीं रहा हूँ, हटा ही नहीं रहा हूँ पेन को, मान लो, तो ऐसा कंटिन्यूअस लिखते जा रहा हूँ, लिखते जा रहा हूँ, लिखते जा रहा हूँ, पर नहीं लिख सकते ना, एक बार में हटाना पड़ेगा। ठीक है, मतलब ऐसा है कि अगर जो मैं क्या कर रहा हूँ, अभी पेन को दूर रख रहा हूँ और ऐसा पास लाया और लिखना सीधा चालू कर दिया, ठीक है, या इसको ऐसा मिटा तो भी तो ऐसा ही होगा, ठीक है, लिखना सीधा चालू कर दिया मान लो, तो ऐसा बिना उठाए पिठाए ऐसे ही कर रहा हूँ और फिर हटा दे रहा हूँ, फिर पास लाया, फिर लिख रहा हूँ और हटा दे रहा हूँ। तो क्या ऐसा पॉसिबल है? पेन तो ऊपर यहाँ पे रोकना ही पड़ेगा समझाने के लिए कभी ना कभी। तो इसके लिए क्या दूसरा पेन लेने की ज़रूरत पड़ जाएगी हमको, जिसमें मैग्नेट ना हो, तो ऐसा पेन बनाना पड़ेगा। तो ऐसा पेन बनेगा कैसे भैया? इतना अच्छा पेन है ये। करने के बाद मेरा दिमाग ख़राब हुआ है अभी। मैं इस बार क्या किया हूँ, माइक को दूर रखा हूँ इस पेन से। तो क्या इस टैबलेट के पास आने से काई कोई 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 चीं चूं चूं कर रहा है, या ऐसे ही कर रहा है? ये भाई लिखाना। हाँ, तो अभी मैं यहाँ पास में आके लिख रहा हूँ, तो क्या ऐसा कुकू कुकू कर रहा है क्या? चाई चाई चूं चीं से ऐसा आवाज़ आता है ना, वो मेरी गलती नहीं है। मैंने 3 माइक चेंज किया है आप लोगों के लिए। ये ससुरा पेन की गलती है। ये पेनवा है ना, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वाला है, जिसके कारण ये सब हो रहा है। हम का करें? हुँ? की करिए हम? परेशान हो गेलिए हैं। वीडियो बनावे ही ची से कर दे हैं। अगर जो अभियो सही नहीं अइले, इतना कस-कस के रात के बोल रही है, अभी रात के बज रहा है 2, 2 नहीं बजा होगा, डेढ़ तो बज गया होगा। झूठ लग रहा होगा आपको, टाइम दिखाता हूँ, 1:29 दिख रहा है, रात के, है ना? और देख लो आप, 31 जनवरी है, 1:29। अरे यार, एम-पी-एम वाला दिखा दो यार, नहीं तो लोगों को विश्वास नहीं होगा। विश्वास पे ऐसे तो दुनिया कायम है। ये भाई यहाँ पे भी 16 डिग्री सेल्सियस खाली लिख रहा है। अरे वो टेमा कहाँ गई? देखो तुम लोग बोलते रहते थे ना कि सर अपने लैंग्वेज में बात करिए, तो मैं उसी में दे रहा हूँ। कहाँ गई वो टेमा? टेमा वाला अथिया कहाँ गई? अथिया, अरे यार, टेमा कहाँ रहे? टेमा वाला एपा कहाँ है? सेटिंग 1 देख ही रुको, कहाँ गए कहाँ गए? टाइम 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 टाइम, अरे इतना पर ढूंढ लेंगे सर्च वाला में, है ना? इतना सर्च वाला में ढूंढ रहे तो मिल ही जाते। टाइम यह रहे, क्लॉक, क्लॉक में टाइम था। अरे वर्ल्ड क्लॉक का स्टॉप क्लॉक, हाँ ओके। तो देखो मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, क्या है, 1:31, ठीक है। माइक को दूर रख के बात कर रहा हूँ, बहुत ही दिक्कत हो रहा है। ये जो मेरे लोग को, मेरे मतलब मुझको जानते होंगे, है ना, उनको पता होगा कि मैं 11 बजे के आसपास सो जाता हूँ, 11 से 12 मैक्स टू मैक्स। पर इसके चक्कर में मेरे को रात रात भर जागना पड़ रहा है। तो समझो आप लोग, की करिए, भारी दिक्कत है। कोशिश करबे अब दूसरा तरीका से बनावे के, आओ की और कोई उपाय देखिए इंटरनेट पर, यूट्यूब पर, दूसरा दूसरा माइक ला के। अगर जो टैबलेट के पास लावे से हो रहे है, माइक के दूर रखे से नहीं हो रहे है, तो फिर तो मिल गए सोल्यूशन। अगर जो ऐसे नहीं है, ऐसा बात नहीं है, तो बहुत दिक्कत है भैया, रिकॉर्ड करे में समझ में नहीं आवा है हमरा। ठीक है, तो आप सभी के, तू सबके मतलब तो हानि के हाँ, गुड नाइट, ठीक है। और सभी अपना क्लास में अटेंडेंस लगावेंगे। परजेंट सर बोलेंगे सभी, परजेंट, प्रेजेंट, ठीक है, परजेंट सर बोलेंगे। बताओ, परजेंट सर ना कि प्रेजेंट सर, ओके? इट्स नॉट प्रेजेंट सर, इट्स परजेंट सर। हाँ, दिमाग का दही हो गया।